तो आज ऑक्सफोर्ड में एग्जाम होने वाला है जी, लैब नंबर 1 है और यहीं पर एग्जाम होता है जी। आप लोग को एग्जाम देना है यहीं पर, जिसको जिसको एग्जाम देना है। यहाँ पर चीटिंग वीटिंग करने के मत सोचिएगा जी। यहाँ पर चारों तरफ कैमरा ही है और यहाँ पर कंट्रोल रूम है कैमरा का, देख ही सकते हैं आप लोग। सगरों सब पकड़ा जाएगा इधर उधर जहाँ कनखी बिकी है। तो जस्ट लैब नंबर 1 के बगल में है लैब नंबर 2। ये है लैब नंबर 2 जी। अंदर से कुछ ऐसा है, देख लीजिए आप लोग। तो आप लोग अभी तक फॉलो नहीं है कि तो जल्दी से फॉलो कर लीजिए। तो ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिए। तो आज का इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले नेक्स्ट ब्लॉग में।